अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद हसन बुखारी है। मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ इनोवा सोल्यूशन को। इनोवा सोल्यूशन आज आपके लिए लेके आया है एम आई की USB टाइप सी केबल, जिसका मॉडल है SJX14ZM। केबल लेंथ है 100 सेंटीमीटर। मटेरियल टाइप है TPE एंड इंटरफेरेंस है USB टाइप सी। तो आए अब हम प्रोडक्ट की अनपैकिंग करते हैं। ईजी ये प्रोडक्ट है। ये प्रोडक्ट लेंथ है 100 सेंटीमीटर है। तो अगर मैं इसको कम्प्लीटली खोलूँगा तो ये आपके फ्रेम से बाहर चले आएगा। तो क्वालिटी जो है USB टाइप सी की वो ये है। एंड USB की क्वालिटी इस तरीके की है। ये खैर म्यूनिटी होगी, अब कोई मसला नहीं है।